हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको यॉर्निंग का ट्रीटमेंट बताऊंगी नंबर थेरेपी के थ्रू। यॉर्निंग मतलब जम्भाई, मतलब अगर आपकी बॉडी में सुस्ती है या नहीं है या नींद नहीं आ रही है फिर भी जम्भाई आती है, बहुत लोगों को बहुत ज्यादा आती है, तो उसके ट्रीटमेंट के लिए आपको चाहिए येलो कलर का स्केच पेन। जो सिंपल बच्चों के ड्राइंग में स्केच पेन यूज होते हैं आप वो ले लीजिए। और आपको क्या करना है, अपना लेफ्ट हैंड लेना है इस तरीके से। इस तरह से आप लेफ्ट हैंड लेंगे और ये जो थंब है, थंब का फ्रंट साइड आप लेंगे और इस पर आपको यहाँ पर टॉप पे एक नंबर लिखना है और वो नंबर है 29। यहाँ पे नंबर लिखना है +29। मैं बता रही हूँ एक्चुअली क्या है कि ये येलो कलर से है इसलिए थोड़ा सा विजिबल नहीं हो रहा है, लेकिन यहाँ पर लिखना है +29 और आप इसको कर देंगे ब्रैकेट के अंदर। तो ये बहुत ही इफेक्टिव है। अगर आप इसको लगा के रखेंगे तो आप देखेंगे कि आपको धीरे धीरे जम्बाई आना कम हो गई है या बंद हो गई है। तो बहुत ही इफेक्टिव है ये और आप इसको करके देखिए। थैंक यू। और आप मुझे ये भी बता सकते हैं कि आप किस टॉपिक पे वीडियोस चाहते हैं, किस बीमारी का आपको ट्रीटमेंट आप चाहते हैं कि मैं उस पर वीडियोस बनाऊं, तो आप वो कमेंट सेक्शन में मेरे को बता सकते हैं। थैंक यू।